सर मैंने एमए किया है, बीए किया है, 12वीं भी और 10वीं भी। मुझे जॉब चाहिए। देखो अच्छी बात है कि तुमने एमए किया है और उसके बाद 10वीं भी, लेकिन तुम मेरी बात समझोगी, तुम्हारा निखार। मे आई कम इन? नहीं नहीं, देखो तुम्हें इंटरव्यू की कोई जरूरत नहीं है, तुम सेलेक्टेड हो। मैं तुम्हारे प्रमोशन की भी बात करूंगा, तुम बस यहाँ पे साइन कर दो। चौंक गए।